शाह की जानब से मेरे तमाम सुनने वाले देखने वाले बहन भाइयों आज जो वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ इस वजीफे को करने के बाद इन श हर किस्म की परेशानी जितनी भी बड़ी से बड़ी हो वो दूर हो जाएगी क्योंकि ये वो वजीफा है जो आका करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्हु वसम ख़ातमनबीन पर भी जब सख्त से सख्त परेशानी थी तो वो पढ़ते थे ये एक ऐसी दुआ कि अगर आप इसे दिल की गहराई और अल्लाह पर यकीन रखते हुए पढ़ेंगे तो आपकी सख्त से सख्त परेशानी दूर हो जाएगी इन शह वजीफ़ा शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि गोसप इंटरटेनमेंट फाइव यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइक्यून को प्रेस करें और कमेंट्स में आप दुआ के बाद आमीन भी लिख देंगे तो मेरे लिए हौसला बढ़ेगा और अगर किसी किस्म की परेशानी हो तो मेरा नंबर दिया हुआ थामनेर के ऊपर भी और डिस्क्रिप्शन के अंदर भी बहुत शुक्रिया दोस्तों आज जो वजीफा आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ इस वजीफे को करने के लिए इन ताला आपकी जो भी परेशानी होगी सख्त से सख्त परेशानी वो सब खत्म हो जाएगी ताला क्योंकि परेशानी करने का ये वो दुआ है जो हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम ख़ातमनबी जी पर भी सख्त सख्त परेशानी में पड़ते थे ये एक ऐसी दुआ है कि अगर आप इस दिल की गहराई और अल्लाह पर यकीन रखते हुए पढ़ेंगे तो आपकी सख्त सख्त परेशानी दूर हो जाएगी क्यों का कुरान मजीद में है कि अल्लाह पाक मजीद में फरमाया है कि शिरक के अलावा हर वो गुनाह को माँ फरमा देगा तो मेरे भाई मेरी बहनों जब बंदा गम में कहता है अय मालिक मैं शिरक नहीं करने वाला मैं तेरी इबादत करने वाला हूँ और तोहीद को मानने वाला हूँ मैं मुशरक़ नहीं हूँ तो अल्लाह को ये अदा कितनी पसंद आती होगी और अल्लाह इन अल्फाज को बदलने में इस बंदे की हर परेशानी को दूर फरमाता होगा सुबह अल्लाह ऊद उसकी पंद्रह सो पच्चीस और सफा बानिफी सही सन अबी दऊद जर्द नंबर एक सफा नंबर दो सौ चौरासी चु, के ऊपर भी यह दुआ मौजूद है और इसी तरह ये दुआ पढ़ने से इनशालाह तला हर किसम की परेशानियाँ हर किसम की तकलीफें सब दूर हो जाएंगे इनशालाह तला दुआ क्या है अल्लाह हो अल्लाह रबी लाओ शर् को बेहीशायन अल्लाह हो अल्लाह रबी लाओशर् को बेशायन अल्लाह हो अल्लाह हो रब्बी लाउरे को अल्लाह अल्लाहो अल्ला रब्बी लाउशरे को बेहिशायन शायन इन शह ये वो दुआ है जो हजूर सल्लम पढ़ते थे इसका मतलब क्या है कि अल्लाह अल्लाह मेरा रब है और मैं उसी के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया है कि वो शर्क के अलावा हर गुनाह को माफ़ फरमा देगा और जब बंदा गम में कहता है अल्लाह हो अल्लाह हो रबी राशर को बेचैन के अल्लाह अल्लाह मेरा रब है और मैं उसके साथ किसी को शर्क नहीं ठहराता तो और जब बंदा गम में ये कहता है तो और साथ में यह कहता है तेरी इबादत करने वाला हूं और तोहीद को मानने वाला हूं मैं मुशरक नहीं हूं तो अल्लाह को यह अदा कितनी पसंद आती होगी जो पैगम्बर सल्ला वसल्लम जब ये दुआ पढ़ते थे तो उनकी मुश्किल खत्म करता था और हमारे लिए सल्लम ने यह दुआ छोड़ी है कि हम भी ये पढ़ें ताकि हमारे लिए परेशानियाँ ख़त्म हों हमारी हर किस्म की सख्त से सख्त मुसीबतें दूर हों और इन अल्फाज के बदले में हाउस बंदे की हर परेशानी को दूर फ़रमाएगा इस दुआ को मुसीबत और परेशानियों में ज़रूर पढ़िए अल्लाह ने इसके एक एक लाभ

आपने ये दुआ पढ़नी है फिर देखिएगा अल्लाह पाक किस तरह हम सब के लिए आसानियां पैदा करेगा आप सब की परेशानियाँ खत्म करेगा हार आने वाली तकलीफें खत्म करेगा दुआ के लिए हाथ उठा लो या रब ताला हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा या बार ताला जो गलतियाँ कुताहियाँ हो गई इस वजीफे के अंदर वो हमें माफ कर या अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ तो ही से मदद मांगते हैं या दऊला शरीक है अल्लाह अल्लाह रब्बी, रबी अल्ला तू ही मेरा रब है। ला और तेरा कोई शरीक नहीं है तू वह ला शरीक है बारेला तू मेरी मदद कर बारेला जो तंग दस्त हैं, उनकी तंग दस्तियां खत्म कर जो क, कैद हैं उनको रिहाई आ फरमा बारीला जो हर तरह से परेशानियों में घिरे हुए उनकी परेशानियां ख़त्म कर बारे जो बे हैं उन्हें नेक उलादा फरमा बारेला हमें मांगना नहीं आता बेन मांग आता फरमा या बारेला आ... बड़ा गफूर और रहीम करीम है हमारे ऊपर भी करम कर तू बड़ा रहीम है हमारे ऊपर भी रहम कर बार तू बड़ा राजे के हम हमारे रिस्क में इजाफा कर बार हमारी परेशानियाँ ख़त्म कर बार राह जन बहन भाइयों के शादियाँ नहीं हो रही उनके नसीब अच्छे कर उन्हें अच्छे रिश्ते भेज या बार मेरी दुआओं को मंजूर कर बार राह तो दिनों की रास् बेहतर जानता है तो दिलों के राज बेहतर जानता है हमारे दिलों की हर नए ख्वाहिशात पूरी कर बारीला जो घरों में बेटियां बैठी हैं उनके अच्छे नसीब कर बारीला अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज ना कर या बारीला तू बड़ा गफूर और रहीम है हमें मांगना नहीं आता बिन मांग गया था फरमा तू दिलों के राज बेहतर जानता है हमारे दिलों के राज बेहतर जानता है बारीला हमारे दिल की हर नए ख्वाहिशात पूरी कर बारीला बंदों के आगे मत झुका अपना बंदा बना कमल करने की तोहफी कता फरमा उन रास्ते पे चला जिस पे तू राजी तेरा प्यारा महबूब उस आल और साहबा कराम राजी बार गुनागार हैं बदकिरदार हैं खताकार हैं माफी के तलब गार हैं माफ कर या बार हमारे घरों पर अपनी खसूसी रहमत करम नवाजी अता फरमा या बार हमें मांगना नहीं आता अता फरमा बार अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर बार जो वजीफा पढ़ा है जिस मकसद के लिए पढ़ा है वो वजीफा मेरा पूरा कर बार मेरे परेशानियाँ खत्म कर बार जो भी बहन भाई सुन रहे हैं उन उनकी परेशानियां खत्म कर बारह रात जो भी ये वजीफा करे उनकी परेशानियां खत्म कर जिस मकसद के लिए वो कर रहे हैं उनके मकसद पूरे कर बारे ला तू बड़ा गफूर रहीम करीम है करम करने वाला है रहम कर रहम करने वाला है सब के ऊपर हमारे ऊपर भी रहम कर सब की परेशानियाँ ख़त्म कर हमारी भी परेशानियाँ ख़त्म कर बाड़ा बे औलादों को नेक औलाद अता फरमा और जो औलाद दी हुई है उनकी ज़िंदगी अता फ़रमा और उन्हें नेक बना पाँच वक्त का नमाजी बना अपना प्यारा बंदा बना ऐसा बंदा बना हमें भी हमारी औलाद को भी के जेद से आप राजी और आपके प्यार महबूब उसकी आल असहाब इक्राम सब राज़ी हूँ ला करम कर बारे ला करम कर बारे ला करम कर बारे ला अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर तो बड़ा गफूर और रहीं मैं वाहूला शरीक है ला हमें अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज न कर या बारे ला मेरी दुआएँ हम सब की दुआएँ कबूल कर आमीन आमीन या रब्बल बहुत शुक्रिया आपको ये वीडियो देखने का गोसेप इंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल फाइव को सब्सक्राइब करें कमेंट्स करें और बेल आइकन को प्रेस करें कमेंट से मेरा हौसला बनता है शेयर करें सदक जारी है शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम